हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो मैंने मीशो से की है शॉपिंग। इसमें है भाप वाली मशीन। कुछ दिन पहले मेरे बेबी को हुआ था जुकाम खांसी, तो डॉक्टर ने बोला कि बच्चों को दीजिए भाप, बार बार दवाई गोली नहीं करनी चाहिए, थोड़ा घरेलू नुस्खे भी अपनाइए। तो मैंने मंगाई मशीन मीशो से 152 की। इसके अंदर आपको 3 ग्लास मिलते हैं। आप इसमें नोज़, गला, पूरे फेस की स्टीम कर सकते हैं, और फेशियल स्टीम के लिए बहुत अच्छा है। पैकेजिंग बहुत अच्छी, प्राइस के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप इसे बाय कर सकते हैं।